जैसे कि मौसमी बीमारी का बदलाव के कारण है, अभी खांसी जुकाम बुखार कॉमन कोल्ड के मरीज ज़्यादा आ रहे हैं। अजमेर संभाग के सबसे बड़े जवाहरलाल नेहरू अस्पताल के ओपीडी विभाग में इन दिनों मरीजों की भारी भीड़ नजर आ रही है। ये भारी भीड़ इन दिनों मौसम में हुए बदलाव के कारण बढ़ रही है। जवाहरलाल नेहरू अस्पताल के सीनियर डॉक्टर के अनुसार मौसम में हो रहे परिवर्तन के कारण ओपीडी में अधिकतर मरीज खांसी बुखार जोड़ों में दर्द के आ रहे हैं। डॉक्टरों का कहना है कि इन दिनों बुजुर्ग व बच्चों को सावधान रहने की जरूरत है और बच्चों को फास्ट फूड खाने से बचें, क्योंकि बदलते मौसम में भारी खाना खाने से बच्चों को शरीर की इम्यूनिटी बहुत कमजोर हो जाती है, जिसके कारण ये विभिन्न प्रकार की मौसमी बीमारियों की चपेट में आने की संभावना रहती है।